को क्यों याद करते हैं? वाई वी से गॉड ब्लेस अस वेन एवर वी आर स्नीजिंग, जब भी हमें छींक आती है तब। आपको सुनकर हैरानी होगी, पर जब हमको छींक आती है तो हमारा जो हार्ट है वो कुछ मिली सेकेंड के लिए उसकी हार्ट बीट रुक जाती है। दैट्स वाई गॉड सेव अस, भगवान हमको हमारी रक्षा करे, इसलिए हम भगवान को याद करते हैं। पुराने लोग तो बहुत कुछ बोलते हैं कि बहुत मतलब प्रेत आत्मा ये वो दुनिया, बट इसका साइंटिफिक लॉजिक यही है। सो इसी तरह के इंटरेस्टिंग फैक्ट्स को जानने के लिए मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलिए। धन्यवाद।